ହ୍ୟାଲୋ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ୱେଲକମ୍ ଟୁ ଆୱାର ଚ୍ୟାନେଲ୍। ତ ପିଲାମାନେ, ଆଜି ଆମେ ଜ୍ୟାମିତି ବହିର ବୃତ୍ତର ଶୀର୍ଷକ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ତା'ର ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଡ଼ିକରେ ଆମେ ବୃତ୍ତ ବିଷୟରେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଷ୍ଟଡି କରିଥିଲେ, ବୃତ୍ତ ଚାପ୍ଟର ପୁରା ଆମେ ସାରିଥିଲେ। ତା'ର ସବୁଯାକ ଅନୁଶୀଳନୀର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଏବଂ କନସେପ୍ଟ ମଧ୍ୟ ପୁରା ସାରିଥିଲେ। ତୁମେ ଯଦି ବୃତ୍ତ ଚାପ୍ଟର ପଢ଼ିନ, ତମେ ସେଇ ଭିଡ଼ିଓ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବ, ହେଲା। ତ ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ବୃତ୍ତର ଶୀର୍ଷକ। ହେଲେ ଦେଖ କ'ଣ କହିଛି, ଗୋଟିଏ ସରଳରେଖା ଏକ ବୃତ୍ତକୁ, ହେଲା, ତମେ ପୂର୍ବରୁ ଜାଣିଛ ଗୋଟିଏ ସରଳରେଖା ଏକ ବୃତ୍ତକୁ ଦୁଇରୁ ଅଧିକ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରିପାରିବ ନାହିଁ। ଆମେ ବୃତ୍ତ ଚାପ୍ଟରେ ପଢ଼ିଥିଲେ, ହେଲା, ଯେତେବେଳେ ଏକ ବୃତ୍ତକୁ ଏକ ସରଳରେଖା ସର୍ବାଧିକ ଦୁଇଟି ବିନ୍ଦୁରେ ହିଁ ଛେଦ କରିବ, ହେଲା। ତା ସହିତ ଯଦି ତୁମକୁ ପଚାରିବ ସର୍ବନିମ୍ନ କେତୋଟି ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରିବ, ତେବେ ତୁମେ କ'ଣ କହିବ, ସର୍ବନିମ୍ନ ଜିରୋ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରିବ ନାହିଁ, ଅଣଛେଦି ରହିବ। ଯେମିତି ଦେଖ ଆମ ଚିତ୍ର ଦେଇଛି, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସ ଖାତାର ଗୋଟିଏ ପୃଷ୍ଠାରେ ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତ ଏବଂ ସେହି ପୃଷ୍ଠାରେ ଗୋଟିଏ ସରଳରେଖା ଅଙ୍କନ କରିବା। ଚିତ୍ର ଦର୍ଶାଇଥିବା ସମ୍ଭାବନା ମଧ୍ୟରୁ କରିଥିବା ଅଙ୍କନରେ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ସମ୍ଭାବନା ଉପଯୋଗୀ କି ଆମେ ପରୀକ୍ଷା କରିବା। ଦେଖ ଆମକୁ ତିନିଟା ଚିତ୍ର ଦେଇଛି, ହେଲା। ହେଲେ ଏ ଚିତ୍ରରେ କ'ଣ ହେଇଛି, ଆମର ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ ସରଳରେଖା ଅଛି, ତା'ର ତିନିଟା ସମ୍ଭାବନା ଅଛି। ସେ ବୃତ୍ତ ସହିତ ସରଳରେଖାର ସମ୍ପର୍କ କ'ଣ ଆମେ ତାହା ଜାଣିବା। ପ୍ରଥମ ଚିତ୍ର ଏରେ କ'ଣ ଅଛି, ଦେଖ ବୃତ୍ତ ଏ ବି ସି ସହିତ ଗୋଟେ ସରଳରେଖା ଏଲ୍ ଅଛି, ଯାହାକି କ'ଣ ବୃତ୍ତର ବହିସ୍ତରେ ସରଳରେଖାଟି ରହିଛି ଏବଂ ଏହା ବୃତ୍ତକୁ ଛେଦ କରୁନାହିଁ, ହେଲା, ବା ତାକୁ ସ୍ପର୍ଶ ମଧ୍ୟ କରୁନାହିଁ। ଦ୍ୱିତୀୟ ଚିତ୍ର ବିରେ ଦେଖ, ବିରେ କ'ଣ ହେଇଛି, ଆମର ଏକ ବୃତ୍ତରେ ଏକ ସରଳରେଖାଟି ଛେଦ ହୋଇକି ଯାଇଛି, ହେଲା, ଏଲ୍ ସରଳରେଖାଟି ଛେଦ ହୋଇଛି, ଯାହାକି ଛେଦ ବିନ୍ଦୁ ରହିଛି ପି ଏବଂ କ୍ୟୁ। ତୃତୀୟ ଚିତ୍ର ରହିଛି, ସି ଚିତ୍ରରେ ଆମର ଏକ ସରଳରେଖା ଏଲ୍ ବୃତ୍ତ ଏ ବି ସିକୁ ଟି ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରୁଛି, କେବଳ ଗୋଟିଏ ବିନ୍ଦୁ, ହେଲା। ବି ଚିତ୍ରରେ ଆମର ଦୁଇଟି ବିନ୍ଦୁରେ ଏବଂ ସି ଚିତ୍ରରେ ଆମର କେବଳ ଗୋଟିଏ ବିନ୍ଦୁ ଟି ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରିଛି। ତେବେ କେଉଁ ଚିତ୍ର ପାଇଁ ଆମେ ସରଳରେଖାକୁ କ'ଣ କହିବା, ତା ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା। ଏଥିରେ ସ୍ପର୍ଶକ କାହାକୁ କହିବା, ଛେଦକ କାହାକୁ କହିବା ଏବଂ ଅଣଛେଦୀ କାହାକୁ କହିବା, ଆମେ ତା ବିଷୟରେ ଜାଣିବା, ହେଲା। ହେଲେ ଦେଖ, ସରଳରେଖା ଏଲ୍ ଓ ବୃତ୍ତ ମଧ୍ୟରେ କୌଣସି ସାଧାରଣ ବିନ୍ଦୁ ନାହିଁ, ହେଲା। ଚିତ୍ର ୱାନ୍ରେ କ'ଣ ଅଛି, ସରଳରେଖା ଏଲ୍ ଏବଂ ବୃତ୍ତ ମଧ୍ୟରେ କୌଣସି ସାଧାରଣ ବିନ୍ଦୁ ନାହିଁ, ତେଣୁକରି କ'ଣ କହିବା ଆମେ, ଏଲ୍ ସରଳରେଖା ବୃତ୍ତର ବହିସ୍ଥ ଅଛି, ବା ସରଳରେଖା ଏଲ୍ ଓ ବୃତ୍ତ ଏ ବି ସି ପରସ୍ପର ଅଣଛେଦ, ହେଲା। ଯେହେତୁ ବୃତ୍ତ ଏବଂ ସରଳରେଖାର ସାଧାରଣ ଛେଦ ବିନ୍ଦୁ ନାହିଁ, ତେଣୁକରି ଆମେ କ'ଣ କହିଲେ, ବୃତ୍ତ ଏବଂ ସରଳରେଖାଟି ପରସ୍ପର ଅଣଛେଦୀ। ସେମ୍ ଚିତ୍ର ବିରେ କ'ଣ ହେଇଛି, ସରଳରେଖା ଏଲ୍ ଓ ବୃତ୍ତ ଏ ବି ସି ଉଭୟଙ୍କର ଦୁଇଟି ସାଧାରଣ ବିନ୍ଦୁ ଅଛି, ହେଲା, ପି ଏବଂ କ୍ୟୁ ହେଉଛି ଦୁଇଟି ସାଧାରଣ ଛେଦ ବିନ୍ଦୁ। ତେଣୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା, ଏଠାରେ ସରଳରେଖା ଏଲ୍ ବୃତ୍ତ ଏ ବି ସିକୁ କ'ଣ କରିଛି, ଦୁଇଟି ବିନ୍ଦୁ ଛେଦ କରିଛି, ତେଣୁକରି ଏଲ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା, ଛେଦକ ରେଖା, ହେଲା, ଏବଂ ପି ଓ କ୍ୟୁ ହେଉଛି ତା'ର ଛେଦ ବିନ୍ଦୁ। ସେମିତି ଚିତ୍ର ସିରେ କ'ଣ ହେଇଛି, ସିରେ ଆମର ଏଲ୍ ସରଳରେଖାଟି ବୃତ୍ତକୁ କେବଳ ଗୋଟିଏ ବିନ୍ଦୁ ଟି ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରିଛି। ହେଲା, ହେଲେ ଏଠାରେ କେବଳ ସାଧାରଣ ବିନ୍ଦୁ ସଂଖ୍ୟା ହେଉଛି ଏକ, ବା ଛେଦ ବିନ୍ଦୁ ସଂଖ୍ୟା ହେଉଛି ଏକ, ତେଣୁକରି ଏହି ଅବସ୍ଥାରେ ସରଳରେଖା ଏଲ୍କୁ ବୃତ୍ତ ଏ ବି ସିର ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ କୁହାଯାଏ ଏବଂ ଟିକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ଟିକୁ କୁହାଯାଏ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ, ହେଲା। ଏଲ୍ ସରଳରେଖାକୁ କୁହାଯାଏ ସ୍ପର୍ଶକ ଏବଂ ଟି ବିନ୍ଦୁ କୁହାଯାଏ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ, ବୁଝିଲା। ଯଦି ଆମର ଏକ ସରଳରେଖା ବୃତ୍ତକୁ ଏକମାତ୍ର ବିନ୍ଦୁରେ ସ୍ପର୍ଶ କରୁଛି ବା ଛେଦ କରୁଛି, ତେବେ ଆମେ ତାକୁ କହିବା ସ୍ପର୍ଶକ। ତାହେଲେ ଦେଖ ସଂଜ୍ଞା କ'ଣ, ସଂଜ୍ଞା ମନେ ରଖିବ ତୁମେ, ଗୋଟିଏ ସମତଳରେ ଅବସ୍ଥିତ ଏକ ବୃତ୍ତ ଓ ଏକ ସରଳରେଖାର ଗୋଟିଏ ମାତ୍ର ସାଧାରଣ ବିନ୍ଦୁ ଥିଲେ ଉକ୍ତ ସରଳରେଖାକୁ ବୃତ୍ତର ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ କୁହାଯାଏ, ବୁଝିଲା। ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଏକ ବୃତ୍ତ
ଏବଂ ଏକ ସରଳରେଖାର ଏକମାତ୍ର ସାଧାରଣ ବିନ୍ଦୁ ବା ଛେଦ ବିନ୍ଦୁ ରହିଛି, ତେବେ ସେହି ସରଳରେଖାଟାକୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା? ସ୍ପର୍ଶକ କହିବା, ଛେଦକ ନ କହିକି ଆମେ କ'ଣ କହିବା? ସ୍ପର୍ଶକ କହିବା ହେଲା। ଏବଂ ସେମାନଙ୍କର ସାଧାରଣ ବିନ୍ଦୁକୁ ଆମେ ସ୍ପର୍ଶକର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ କହିବା, ମାନେ ଟଚ୍ କରିଛି ଆମେ ଯେଉଁ କହୁଛେ ହେଲା। ସରଳରେଖାଟି ବୃତ୍ତକୁ କେଉଁଠି ଟଚ୍ କରିଛି କୁହାଯିବ? ଟି ବିନ୍ଦୁରେ ଟଚ୍ କରିଛି ହେଲା, ବା ସ୍ପର୍ଶ କରିଛି ହେଲା। ହେଲେ ଯେମିତି କ'ଣ ହେଲା, ତ୍ରିଭୁଜ ଏ ବି ସିର ଗୋଟିଏ ସ୍ପର୍ଶକ ହେଉଛି ଏଲ୍ ଏବଂ ଟି ହେଉଛି ଉକ୍ତ ସ୍ପର୍ଶକର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ, ବୁଝିଲା। ହେଲେ ମନେ ରହିଲା ସ୍ପର୍ଶକ ଆଉ କୁହାଯାଏ, ସ୍ପର୍ଶକ ହେଉଛି ଦେଖାଉତେ କହୁଛି ଗୋଟେ ସମତଳରେ ଯଦି ଏକ ବୃତ୍ତ ଅଛି ଏବଂ ଅନ୍ୟ ଏକ ସରଳରେଖା ଅଛି ହେଲା, ଯଦି ସେମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟରେ କେବଳ ଗୋଟିଏ ସାଧାରଣ ବିନ୍ଦୁ ବା ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ରହିଛି, ତେବେ ଉକ୍ତ ସରଳରେଖାକୁ ବୃତ୍ତର ସ୍ପର୍ଶକ କୁହାଯାଏ। ତାପରେ ଦେଖ, ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ଓ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁକୁ ଯୋଗ କରୁଥିବା ରେଖାଖଣ୍ଡକୁ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁକୁ ଆମେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କୁହାଯାଏ। ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ସହିତ ହେଲା, ବୃତ୍ତର ମନେକର ଏ ବି ସି ବୃତ୍ତରେ ହେଲା କେନ୍ଦ୍ର ହେଉଛି ଓ ହେଲା। ଏ ଯେଉଁ କେନ୍ଦ୍ର ସହିତ କେଉଁଟା ଟଚ୍ ମିଶିବ? ଯଦି ଆମେ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁକୁ ଯୋଗ କରିବା ହେଲା, ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ଯଦି ଆମେ କେନ୍ଦ୍ର ସହିତ ଯୋଗ କରିବା, ଏଇ ଯେ ସରଳରେଖାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ? ଓ ଟି ସରଳରେଖାକୁ ଆମେ କହିବା ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁକୁ ଆମେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ, ଯେହେତୁ ଏ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧଟା କ'ଣ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ଦେଇକି ଯାଇଛି, ତେଣୁ କୁହାଯାଏ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁକୁ ଆମେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ। ତାପରେ ଦେଖ, ଏଲ୍ ସରଳରେଖା ଉପରେ ସ୍ଥିତ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ଟି ଭିନ୍ନ ଅନ୍ୟ ଏକ ବିନ୍ଦୁ କ୍ୟୁ ନେଲେ ଏହା ବୃତ୍ତର ଏକ ବହିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ ହେବ। ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଦେଖ, ଆମର ଏଇଟା ବୃତ୍ତ ରହିଲା ହେଲା, ମନେକର ଏଇଠି ଆମେ ସ୍ପର୍ଶ କଟିବା ହେଲା, ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ହେଉଛି ଟି। ଯେହେତୁ କ'ଣ ସରଳରେଖାଟି ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁରେ ହିଁ ବୃତ୍ତକୁ ସ୍ପର୍ଶ କରିଛି, ତେଣୁକରି ଏ ଟି ଭିନ୍ନ ତୁମେ ଯେକୌଣସି ବିନ୍ଦୁ ନିଅ, କ୍ୟୁ ହେଲା, ପି, ଆର୍, ତୁମେ ଯେକୌଣସି ବିନ୍ଦୁ ନେଲେ ମଧ୍ୟ ତାହା କ'ଣ ହେବ? ବୃତ୍ତର ବହିସ୍ଥ ହିଁ ରହିବ ହେଲା, ବୃତ୍ତର ବାହାରେ ହିଁ ରହିବ। କ୍ୟୁ, ପି, ଆର୍, ଟି, ଏକ୍ସ, ୱାଇ, ଜେଡ୍ ହେଲା, ଯାହା ବି ତୁମେ ବିନ୍ଦୁ ନେଲେ ମଧ୍ୟ ବୃତ୍ତର ବହିସ୍ଥ ହିଁ ରହିବ, କେବଳ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁ ହିଁ ବୃତ୍ତ ଉପରିସ୍ଥ ରହିବ, ଯାହାକି କ'ଣ ସେଇଟା ହେଉଛି ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ଟି, ବୁଝିଲା। ହେଲେ ଯେକୌଣସି ବୃତ୍ତର ଏକ ସ୍ପର୍ଶକର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ବ୍ୟତୀତ ଅନ୍ୟ ସମସ୍ତ ବିନ୍ଦୁ ବୃତ୍ତର ବହିସ୍ଥ ଅଟନ୍ତି ହେଲା, ମନେ ରଖ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ସ୍ପର୍ଶକର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ଛାଡ଼ିକି ସରଳରେଖା ଉପରେ ଥିବା ଆଉ ଯାହା ବି ବିନ୍ଦୁ ରହିଲା, ଯେ ସମସ୍ତ ବିନ୍ଦୁ ବୃତ୍ତର ବହିସ୍ଥ ହିଁ ରହିବେ, କେବଳ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ହିଁ ବୃତ୍ତ ଉପରିସ୍ଥ ରହିବ। ହେଲେ ଦେଖ, ଏବେ ଉପପାଦ୍ୟ ବାର ଦେଖିବା। ଦେଖ, ଉପପାଦ୍ୟ ବାର କ'ଣ କହିଲା? ପ୍ରଥମେ ଆମର ହେଡ଼ିଂ ଦେଇଥିବ ହେଲା, କୋଶ୍ଚିନ୍ରେ ଏମିତି ହେଡ଼ିଂ ଦେଇଥିବ, ତୁମେ ହେଡ଼ିଂ ପଢ଼ିକି ଚିତ୍ର ଏବଂ ଦତ୍ତ ବିଷୟରେ ନିଜେ ଲେଖିପାରିବ ହେଲା। କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ହେଡ଼ିଂକୁ ପଢ଼ି ପଢ଼ି ଆମେ ଦତ୍ତ ଏବଂ ଚିତ୍ର କାଟିବା। କ'ଣ କହିଲା? ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ ଏହାର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁକୁ ଆମେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ପ୍ରତି ଲମ୍ବ ହେଲା। ସେ କ'ଣ କହିଲା? ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର ମାନେ ଏ ବି ସି ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ କାଟିବା ହେଲା, ତା'ର କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ଦେବା ଓ। ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ କହିଛି ହେଲା, ମାନେ ଆମେ ଏଲ୍ ଏକ ସ୍ପର୍ଶକ କାଟିବା ହେଲା, ଏହାର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁକୁ ଆମେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ତାପରେ କହିଲା। ତାପରେ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ କ'ଣ ହେଲା? ପି ଆସିଲା ଆମ ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ, ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁରୁ ଆମେ ଗୋଟେ ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ଓ ସହିତ ଗୋଟେ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କାଟିବା ହେଲା। ଏତିକି ହେଉଛି ଆମର ଦତ୍ତ, ବୁଝିଲେ? ଦତ୍ତ କ'ଣ ଲେଖିବ? ଦତ୍ତ ହେଉଛି ଏ ବି ସି ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର, ଏଲ୍ ରେଖା ଏହାର ସ୍ପର୍ଶକ ଏବଂ ପି ବିନ୍ଦୁ ହେଉଛି ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ, ଓ ପି ହେଉଛି ପି ବିନ୍ଦୁ ଗାମି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ, ବୁଝିଲା। ଯାହା ବି ଆମ ହେଡ଼ିଂରେ ଅଛି ହେଲା, ଏଇ କୋଶ୍ଚିନ୍ରେ ଅଛି, ତାହା ହିଁ ଆମର ଦତ୍ତ ହେଲା। ତାପରେ ଆମେ ଲେଖିବା ପ୍ରାମାଣ୍ୟ। ପ୍ରାମାଣ୍ୟ କ'ଣ କହିଲା? ସ୍ପର୍ଶକ ଏହାର ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ଗାମି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ପ୍ରତି ଲମ୍ବ ହେଲା, ମାନେ ଓପି ହେଲା। ଓପି କ'ଣ? ସ୍ପର୍ଶ ବିନ୍ଦୁ ଗାମି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ। ସ୍ପର୍ଶକ କୋଉଟା? ଏଲ୍ ହେଉଛି ଆମର ସ୍ପର୍ଶକ, ତେଣୁକରି ଓପି ଲମ୍ବ ଏଲ୍ ହେଲା। ଏଇଟା ଆମେ ପ୍ରମାଣ କରିବା, ବୁଝିଲା କ'ଣ କରାହେଲା? ଏବେ ଦେଖ ପ୍ରମାଣ, ପ୍ରମାଣ କ'ଣ କରିବା? ପି ଭିନ୍ନ ରେଖା ଏଲ୍ ଉପରିସ୍ଥ ଅନ୍ୟ ଯେକୌଣସି ବିନ୍ଦୁ କ୍ୟୁ ଏ ବି ସି ବୃତ୍ତର ଭୟ। ଆମେ ପୂର୍ବରୁ ଜାଣିଛେ କେବଳ ଏଇ ରେଖାର ହେଲା, ଏଲ୍ ରେଖାର ପି ହିଁ ଏକମାତ୍ର ବିନ୍ଦୁ ଯାହାକି ବୃତ୍ତ ଉପରିସ୍ଥ ରହିବ, ଆଉ ବାକି ଏଲ୍ ରେଖା ଉପରେ ଯାହା ବି ଆମେ ବିନ୍ଦୁ ନେବା ହେଲା, କ୍ୟୁ ହେଲା, ତାହା କ'ଣ ହେବ? ବୃତ୍ତର ବହିସ୍ଥ ହିଁ ରହିବ ହେଲା। ତେବେ ଏଠାରେ କ'ଣ କରାଯାଇଛି?
क्यू अन्य एक बिंदु निहाई जहाँकि वृत्तर बहिस्तर अवस्थित हेले जदि आम ओपी जोग करवा ओक्यू जोग करवा तेज आम कौन आस देख ओक्यू इज ग्रेटर देन ओपी जेहेतु कौन है ओपीडा वृत्त उपरिस्थ पी बिंदु वृत्त उपरिस्थ अच्छी और क्यू बिंदु वृत्तर बहिस्थ अच्छी तेणुक सब ओक्यूर दैर्घ्यटा है ओक्यूर दूरताटा ओपी ठारू अधिक हेला जेहेतु क्यू बिंदुटा बहिस्थ अच्छी ओपी जेहेतु कौन व्यासार्धरा एवं ओक्यू एक बहिस्थ रेखा मात्र क्यू बिंदु एल उपरिस्थ पी ठारू भिन्न कौन से एक बिंदु एणु क्यू रे प्रत्येक स्थान लगे ओक्यू इज ग्रेटर देन ओपी हबो माने तुम्हें देख क्वेश्चन रे आमर बही आमर कौन कर क्यूटा एटी नहीं चला तुम जब मन कर क्यूटा एटी नब है ये सरलरेखार यख गोटे नब है इंजो कर तेरे क्यूटा तुम सरलरेखार पर जेको जगह आमर ओक्यू ग्रेटर देन ओपी आसबाला से कभी भी चेंज हेनी जदि आम क्यू इज इक्वल टू पी करदे तेबे ओक्यू इज इक्वल टू ओपी होगा तेणुक आम सब कौन ना क्यू बिंदुटा एल रेखार तुम जेकोसी बहिस्थ बिंदु नब है बहिस्थ बिंदु कौन आस ओक्यू अलवेज ग्रेटर देन ओपी बुझला तेणुक ओ बिंदु रु एल रेखा प्रति अंकित रेखाखंड मध्य ओपी दैर्घ्य क्षुद्रतर है तेणुक सब कौन जी ओपी इज लेस देन ओक्यू है जेहेतु ओक्यू बड़ ओपीटा सान हम है ओपी सान हेले आम कौन प्रमाण कर ओपी लंब एल है सब गोटे सरलरेखा पर गोटे सरलरेखा पर अच्छी है आउ गोटे अन्य एक बिंदु है मन रख अन्य बिंदु आम अनेक असंख्य रेखा काटवाला मन कर असंख्य रेखा कटाई हेले यही भितर जो रेखाटा सब क्षुद्रतर हम है से रेखाटा ही कौन हम यो समतल रेखा प्रति लंब हम बुझला माने सब क्षुद्रतम रेखाटा ही आम लंब बोली कहला दरपर ओपी लंब एल प्रमेय 3.1 रे जहाँ भी सी कही आमर ए कौन है आम नुआ सिलेबस अनुसार आर प्रमाण करवा आज आवश्यकता नहीं प्रमाण को मन रखा कि प्रमाण को बुझा कि आवश्यकता नहीं कटिजाई मतलब रिडक्शन हो जाए तेणुक आम खाली तार हेडिंगा पढ़वा है हेडिंगा पढ़ा आ तार कनसेप्ट बुझा जहाँकि आम क्वेश्चन में अप्लाई हम है तेणुक खाली आम यो कौन से कही हेडिंग कौन कही आम पढ़ा कौन कहला वृत्तर कौन सी बिंदु रे उक्त बिंदुगामी व्यासार्ध प्रति अंकित लंब उक्त वृत्तर एक शीर्षक अटे मैंने उपपाद्य बार विपरीत कथन है कौन कह देख से जहाँ कही आम जब चित्र बुझा वृत्त है जहाँ भी आम चित्र दे देख सी वृत्तर कौन सी बिंदु है जेकोसी आम गोटे बिंदु नवा है मन कर पी बिंदु वृत्त कौन बिंदु उक्त बिंदुगामी व्यासार्ध प्रति अंकित लंब ये बिंदु ठू आम गोटे बिंदुगामी व्यासार्ध काटा है केन्द्र बिंदु है अंकित लंब है उक्त वृत्तर एक शीर्षक अटे जदि आम शीर्षक काटा है रेखा काटा मन कर एल रेखा है से कह आमको एल रेखा लंब ओपी एत से कही प्रमाण कर कौन एल रेखाटा एक शीर्षक हे बुझला एतिक ही आम मन रखा जदि लंब हम है जदि ओपी लंब एल एल लंब ओपी है तेब आम एल डाइक सब बड़े एल रेखा शीर्षक होगा एत मन रखला तापर देख अनुच्छेदांत वन अनुच्छेदांत गुड़िकर मत आम प्रमाण आढ़वानी है केवल आम तार हेडिंग जहाँ भी सी कही कनसेप्ट भल भाव चित्र अनुसार बुझा कौन कह देख एक वृत्तर कौन से एक शीर्षकर शीर्ष बिंदु ठारे उक्त शीर्षक प्रति लंब केन्द्र बिंदुगामी हेबो देख से जहाँ कही आम चित्र बुझा एक वृत्तर कौन से एक शीर्षकर शीर्ष बिंदु ठारे जेको शीर्षक है मन कर शीर्ष बिंदु पी
मनकर गोटे एपट नीचे षष्ठबिंदु क्यू है जेटा षष्ठक अच्छे षष्ठबिंदु ठारे उक्त षष्ठक प्रति लंब जदि आम पी बिंदु रु लंब काटा है क्यू बिंदु लंब काटा केन्द्र बिंदु का आम हे मान ये लंब दुटा कौन हम सब बड़े से केन्द्र बिंदु दे जीव है केन्द्र बिंदु ओ रझे है लंब पीओ एवं ओ क्यू कौन हम केन्द्र बिंदु का आम हेब तुम जेकोसी बिंदु काटले केन्द्र बिंदु दे जीव है जेकोसी बिंदु जब आम सोर्स काटा है टी है आर एस है तुम जेकोसी बिंदु सोर्स काटले से आम केन्द्र बिंदु दे जीव बुझला अनुच्छेद दुई कहला वृत्तर जेकोसी बिंदु ठारे गोटे एवं केवल गोटे शीर्षक अंकित हो पार वृत्त वृत्तर वृत्त परिस्थित जेकोसी गोटे बिंदु हिं आम कौन शीर्षक काटा है जेकोसी बिंदु ठारे आम केवल गोटे ही शीर्षक काटिपर देख यही बिंदु आम अनेक शीर्षक एमती काटिपरि एमती काटे ये गोटे बिंदु अनेक शीर्ष काटिपरि से ही शीर्षक कौट हे छेद बिंदु आम ये आसो है ये शीर्षक छेद बिंदुटा ये जगह आसो है तेनालीरु जब ये बिंदु नहीं आम गोटे ही शीर्ष काटिपर कारण पी वृत्त उपरिस्त जेकोसी बिंदु हेले व्यासार्ध ओपी री ठारे ओपी प्रति केवल गोटे मात्र लंब अंकित हो पार तेणु गोटे वृत्तर असंख्य शीर्षक रही गोटे वृत्तर आम असंख्य शीर्षक काटिपर कि गोटे बिंदु केवल गोटे ही शीर्षक काटाला जमीक देख ए मनकर सहज उपाय बुझा देख गोटे रेखा अच्छे है येखु जदि गोटे बिंदु नवा मनकर क्यू है हेल्ले तुम पचार जो क्यू बिंदु दे तुम कतोटी लंब अंकन करते हम सब बड़े जो आम उपर को ना कौन हम केवल गोटे ही लंब अंकन करहब जदि आम तुम एमती काटिदेव अनेक रेखा है यहाँ के लंब आसबाला क्यू बिंदु प्रति अंकित लंब आसबना सब बड़े एक बिंदु ठारे केवल गोटे ही लंब अंकित हो पार तेणुक गोटे बिंदु रे केवल गोटे ही शीर्षक अंकन हो पार बुझिपाल तापर देख अंतवृत्त कौन अंत केन्द्र कौन है तुम जान अंतवृत्त और अंत केन्द्र कौन अंत लगला मान वृत्तटा कौन अच्छी त्रिभुजर भितर अच्छे सेमती से ही वृत्तर केन्द्र कौन कह जाए अंत केन्द्र कह चित्र देख ये अच्छे आम त्रिभुज ए बी सी अच्छी तहार अंतवृत्त अच्छी पी क्यू आर है केन्द्र बिंदु हूँ ओ बा अंत केन्द्र हूँ ओ तेबे ओ पी ओ क्यू ओ आर यथाक्रम त्रिभुज बाहु ए बी बी सी ओ सी ए प्रति लंब अंक माने ये ए बी अच्छी कौन देख ए बी क्यू देख भल देख देख यहाँ ए बी बाहु है ए बी बाहुटा वृत्त प्रति कौन हम वृत्त प्रति यह कौन हम निश्चय एक शीर्षक हम तार शीर्ष बिंदु हूँ पी तेबे ये जो ओपी कौन हम शीर्ष बिंदु एवं वृत्तर केन्द्र बिंदु कौन हम बाहु ए बी प्रति लंब हम तेणुक ओपी लंब ए बी है सेमती कौन हम ओ क्यू लंब बी सी ओ क्यू लंब बी सी सेमती कौन ए सी लंब ओ आर है ए सी लंब ओ आर ओ आर लंब ए सी ओ आर लंब ए सी बुझला माने पी ओ ओ क्यू एवं ओ आर तीन जाक बाहु प्रति लंब तापर कौन कहला ओ ए ओ बी ओ ओ सी यथाक्रमे एम एंगल ए बी एवं सी समाधि खंडक अटंती माने एंगल ए रहा जब आम ओ ए को जो करवामती है एंगल ए को किए समाधि खंड कर ओ ए बा ए ओ है सेमती एंगल बी को कर ओ बी एंगल सी को कर ओ सी बुझला माने एम एंगल ए समाधि खंडक ए ओ एम एंगल बी समाधि खंडक ओ बी एवं एम एंगल सी समाधि खंडक ओ सी है जो कनसेप्ट मन रख ला युड़क आमर क्वेश्चन अप्लाई हेला अनुच्छेद अप्लाई हे।
नेक्स्ट देख 3.2 देखा वृत्तर बहिस्थ बिंदु वृत्तप्रति अंकित शीर्षक आम कौन कर एक वृत्त नवा है वृत्तर एक बहिस्थ बिंदु मन कर पी ना पी बिंदु वृत्तप्रति अंकित शीर्षक मान पी बिंदु आम वृत्तप्रति केतोटी शीर्षक अंकन कर सर्वाधिक केतोटी शीर्षक अंकन कर देख आम कौन पढ़ीद तुम खातार गोटे पृष्ठार वृत्तटी अंकन कर एवं वृत्तर बहिर्देश में गोटे बिंदु चिन्ह कर तार नाम पी दि पी बिंदु दे जिते संभव रेखा अंकन कर है चित्र से देखो देख चित्रटा वृत्त हूँ आमर एस मन वृत्त है एस वृत्त में पी एक बहिस्थ बिंदु ये पी बिंदु दे आम असंख्य रेखा एल वन एल टू एल थ्री एल फोर है एमती रेखा गुड़िक अंकन कर हेले एठारे पचार पी बिंदु मध्य सर्वाधिक केतोटी शीर्षक अंकन करठारे कौन होठारे एल वन रेखा एवं एल फाइव रेखा ही शीर्षक होचेला देख ये शीर्ष बिंदु करम बिंदु एवं एन बिंदु दुईट रेखा वृत्त को शीर्ष कर तेणुक आम यह कार्य जानले जे गोटे वृत्तर बहिस्थ कौन सी बिंदु उक्त वृत्त प्रति दुईटी एवं केवल दुईट शीर्षक अंकन संभव बुझला केवल दुईट ही आम शीर्षक अंकन कर दुईट रू अधिक काटिपर ना है आउ बाकी जो रेखा रहा सब छेदक है एल एल टू एल थ्री एल फोर हूँ छेदक सेमती एल सिक्स हूँ अणच्छेद से छेदक नुह बुझिपार सर्वाधिक दुईट ही शीर्षक अंकन कर वृत्त प्रति अंकित शीर्षक रश्मि चित्र 3.5 रे पी बिंदुगामी रेखा एल वन और एल फाइव वृत्त प्रति शीर्षक हम है आम पढ़ले एल वन एवं एल फाइव हूँ शीर्षक आउ बाकी सब आउ तीन टा रहा कौन छेदक एवं एल सिक्स है अणच्छेदी रेखा चित्र स्पष्ट जे पी एम रश्मि सबसेट अफ एल वन मान एल वन रेखार सबसेट हूँ पी एम अधा आसा पी एम जदि आम एल वन को भांगा है एल वन को पी एम आसा सेमती पी एन सबसेट हूँ एल फाइव तेरे फ शीर्षक एल वन रीर्षबिंदु एम पी एम उपर अवस्थित एक शीर्षक एवं शीर्षक एल फाइव रीर्षबिंदु एन पी एन उपर अवस्थित हेतु पी एम और पी एन मध्य वृत्त को गोटे गोटे बिंदु शीर्षक करती तेणु आम पी एम और पी एन को वृत्त बहिस्थापी बिंदु वृत्त प्रति अंकित शीर्षक रश्मि बोली कहिबा शीर्षक रश्मि क्या कह जाए एल वन हूँ आम शीर्षक रेखा है सरल रेखा शीर्षक बोली कहिबा शीर्षक रश्मि मान कह तार अर्धक है मैंने जिते बड़े जो बिंदु छेद कला वृत्त को जो बिंदु छेद कला एवं बहिस्थ बिंदु को से जो रेखाटा कह जाए शीर्षक रश्मि मान पी एम एवं पी एन है आ कह जाए शीर्षक रश्मि देन शीर्षक खंड मान कौन से टाइप रहा पी एम एवं पी एन को ही कह जाए शीर्षक खंड वृत्त रहा है बहिस्थ बिंदु पी रहा पी एन एवं पी एम है ये पोर्शन गला पी एम पोर्शन एवं पी एन सर रेखा कह जाए शीर्षक खंड मैंने अधा है रश्मि मैंने तार गोटे पटे कौन बढ़े पार्थ्वा खंड मैंने से आउ कौन छेद सीट रही आउ सरेखाटी बढ़ी आगे को तुम यहाँ पूर्व जाच है रश्मि क्या कहुए सरेखा क्या कहुए सरेखा खंड क्या कह जाए सब पढ़ीच है पी एम ओ पी एन प्रत्येक को वृत्त बहिस्थ पी बिंदु वृत्त प्रति अंकित शीर्षक खंड कहुए एक शीर्षक गोटे रेखा हो रहा कौन से निर्दिष्ट दैर्घ्य न थाए है शीर्षकर आम दैर्घ्य मापिपर ना केवल कह मापिपर शीर्षक खंडर आम दैर्घ्य पाई मन रखा भेरी भेरी इंपोर्टाट तुम पचार शीर्षक दैर्घ्य मापिपर ना शीर्षक रश्मि दैर्घ्य मापिपर ना शीर्षक खंड दैर्घ्य तुम मापिपर सब बढ़िया कौन शीर्षक खंडर ही आम दैर्घ्य मापिपर पी ठारु एम पर्यंत दूरता को आम कौन शीर्षक खंड कौचे तेनाली तार दैर्घ्य ही आम मापिपर बुझला हेले ये आम शीर्षक विषय संज्ञा एवं
आउ उपपद्य बार होला हेले आमे कोन पढले अतरु प्रथमे षोडशक आगो कहा जाय पढले तापरे षोडश बिंदु आमे व्यासार्ध कोन एवं एक बहिस्थ बिंदुरु वृत्त प्रति केतोटी षोडशक अंकन करा जाय परिबो ता विषय आमे पढलेला। नेक्स्ट क्लास रे आमे उपपद्य 13 विषय पढिबा आउ जहा भी आमर नुआ सिलेबस अनुसार रहिछि प्रमेय एवं अनुच्छेद गुड़िकर प्रमाण आमे किसी भी पढ़वानी है ए कौन अच्छी ये पाठ तो आम उपाद्य 15 कटि जाइए 15 तेणुक उपाद्य 15 स्किप करें।